क्या आपने कभी छींकते वक्त अपनी आंखों को खुली रखी है? इम्पॉसिबल है, क्योंकि जब हम छींकते हैं तो ब्रेन में ऑटोमेटिक तंत्रिका तंत्र होती है जो छींक आने पर आंख को बंद करने का सिग्नल देती है। ये एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो किसी भी संभावित क्षति को रोकने के लिए होती है। और सबसे हैरानी की बात तो यह है कि एक छींक का स्पीड लगभग 10 मील प्रति घंटा होता है, यानी हमारा छींक एक रेसिंग कार जितनी तेज निकलती है। इसलिए यह क्रिया आंखों को छींक के पावरफुल प्रेशर से बचाने के लिए होती है। जब आप अगली बार छींकिएगा तो याद रखिएगा, एक प्राकृतिक सुरक्षा प्रक्रिया है जो आपके शरीर को सुरक्षित रखती है। अगर आपको जानकारी उपयोगी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।